अस्सलामुअलैकुम। वेलकम बैक किचन विद बानो। और मैं हूँ मेरा बानो। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे इस प्यारी सी दुआ के साथ। जहाँ रहें खुश रहें। आज मैं आपके साथ मुर्गी के पंजों की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा।